आज आप सीखने वाले आइस क्रिप आइस क्रिप सुन्दे मूह में पानी आ गया ना लेकिन आइस क्रिप नहीं आइस क्रिप सीख से बने क्राप आज हम बनाने वाले दो क्राप फस्टरा जिस आइस क्रिम स्टिक नेएं प्ले act ने क्लार原 कि अस्क्रिम अस्कें स्टीप ब्रेश्चेंड रूर जू función पूम पम जूपर टेचेंट और क्लेट और क्राप्नर बना मेरा नाम रुद्वी की स्पेलिंग की लेटर बनाती लुद्वी की स्पेलिंग है आर यू डी एच वी आए तो पहले मैं आर बनाऊंगी अब मैं यू बनाऊंगी अब मैं दी बनाऊंगी अब मैं एच बनाऊंगी अब मैं वी बनाऊंगी रुद्वी की स्पेलिंग तयार है तो चलो अभी इससे ग्लू से चिपकाते है चलो अभी इससे ग्लू से स्टिक को चिपकाते है अब मैं आर बनाऊंगी अब मैं वी बनाऊंगी अब मैं यू करिए बनाऊंगी खाल वाल अबी मैंने सबी इल्फाबेट तयार कर लिये है अब इसे सूपने में थोड़ा टाइम लगेगा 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 अब मैं यू को रेड कलर मारूंगी अब मैं डी को यलो कलर मारूंगी अब मैं एच को ग्रीन कलर मारूंगी अब मैं वी को औरेंज कलर मारूंगी तो अब मैं रेड और अलो मिक्स करकर औरेंज कलर बनाऊंगी और वी को औरेंज कलर मारूंगी अब मैं परपल कलर से कलर करूंगी अभी हमने सबी लेटर को कलर कर लिया है अब हमने पॉम पॉम लगाने है अभी हमने कलरफुल पॉम पॉम तो चिपका लिया है अभी हम रोप पे अल्फा बिट्स को चिपकाएंगे आपके साथ हमारा अल्फाबेट को रंग अयार हो चुका है अपको यह मेरा अल्फाबेट को रंक यह जा लगा कमेंट करकर जरूर बता ना इसी तरह आप हैपी बर्दे के अनिवर्सरी के नेपलिट बना सकते हैं तो चलते हैं नेक्स्ट क्राफ्टी और नेक्स्ट क्राफ्ट है आइस्क्रीम स्टिक के पाउटे फ्रेम मैं चोटा फ्रेम बनांगी इसलिए मुझे फॉर स्टिक लगेंगे मैं चोटा फ्रेम बना रही हूँ और स्क्वेर शेप का फ्रेम बना रही हूँ मारा फ्रेम तयार हूँ चुका है अब मैं इसको कलर करूंगी इसको डेकरीडियू बनाने के लिए मैं इसके कलर करूंगी अब इसके उपर लेसिस लगा सकते हो थर्मकॉल के बॉल्स लगा सकते हो और फ्लावर्स लगा सकते हो मैं इसके उपर सिंपल से डॉट दे रही हूँ अब ये तयार हूँ चुका है ये रहा हमारे चोंटा से फोटो फ्रेम अब इसके पीज़े हमें फोटो चिप काना है इस利 consider मैंने बनाए यह इन इसके पॉंपउंब चिपका ाहिमें अर इसमें मैंने बचपन की फोटो चिपका लिया कैसे लोगे आपको मेरे आइस क्रीम स्टिक के क्राप कमेंट करकर जरूर बताना और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना मत भूलना तब तक लिए बाइबाइ झाल